क्या आपने कभी अपनी गाड़ी के एग्जॉस्ट से सफ़ेद धुआं निकलते देखा है? बहुत से ड्राइवर इसे नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन कभी कभी ये इंजन के बड़े मसले की निशानी भी हो सकता है। सबसे पहले ये देखें कि धुआं कब निकलता है। अगर सुबह के वक्त गाड़ी स्टार्ट करने पर थोड़ा सा सफ़ेद धुआं नजर आए तो अमूमन ये नॉर्मल होता है। ये सर्द मौसम और एग्जॉस्ट में मौजूद नमी की वजह से होता है। लेकिन अगर गाड़ी चिल्लाते वक्त गाढ़ा सफ़ेद धुआं मुसलसल निकलता रहे तो ये नॉर्मल नहीं है। इसका मतलब हो सकता है कि कोलनट इंजन के अंदर जा रहा है। आप ये भी देख सकते हैं कि कोलनट बार बार कम हो रहा है। एक और निशानी ये है कि इंजन का दर्जा हरारत आम से ज्यादा बढ़ने लगता है। अगर ये सब निशानियां एक साथ नजर आएं तो गाड़ी फौरन चेक करवाएं। इस मसले को नजरअंदाज करना इंजन को शदीद नुकसान पहुंचा सकता है।